ये बहुत से लोगों को यहाँ मैं देखती हूँ हमसा चक्र की पकड़। हमसा चक्र की पकड़ के लिए रोज़ थोड़ा सा घी, अच्छा घी बना करके और एक ड्रॉपर शीशी में रख लीजिए और उसको नाक में 2 बूंद ज़रूर डालना चाहिए। उससे हमसा चक्र साफ रहेगा, सारी ड्राइनेस चली जाएगी। खासकर जो लोग ड्राई है बहुत, उनके लिए फ़ायदे की चीज़ है। उससे आपका हमसा खुल जाएगा और आपको अच्छा लगेगा। तीसरे मैं देखती हूँ लोगों में खांसी बहुत आती है, पूरी समय खांसते रहते हैं। तो धूल की भी, यहाँ धूल की वजह से यहाँ के धूल में एलर्जीज़ है। उसके लिए ज़रूरी है कि आप श्री कृष्ण का नाम लेकर के हाथ में थोड़ा सा मक्खन, इस उंगली में थोड़ा सा मक्खन लेकर के अंगूठे में और नमक लेकर के मुंह में अंदर ले जाके, वहाँ एक परजीभ होती है, उसको छूने का और उसको दबाने का। उससे ऐसे 3 बार करना चाहिए, उससे खांसी बंद हो जाएगी। और एक चीज़ जिसे यहाँ पीपली, लेंडी पीपली कहते हैं, पता नहीं आप जानते हैं, छोटी छोटी, उसको मुंह में रखने का जब तक खांसी आती, और फिर उसको फेंक देने का। उसको मुंह में सिर्फ रखने का और उसको फेंक देने का, उसको खाने का, क्योंकि वो बहुत तुर्श होती है। लेंडी पीपली, लेंडी पीपली जो छोटी होती है, पतली वाली, मोटी वाली नहीं, पतली, लौंग से बड़ी होती है।